सोचो जरा जमीन से टेक्सटिंग, ऐसे ही हाथी करते हैं। हाथी ना जमीन से आने वाली लो फ्रीक्वेंसी रंबल्स और साइज्मिक सिग्नल्स को अपने पैरों और सूंड में लगे स्पेशल सेंसर से पकड़ लेते हैं। ये वाइब्रेशंस उन्हें लॉन्ग डिस्टेंसेस तक, कई माइल्स दूर तक भी कम्युनिकेट करने में हेल्प करती है। ये समझो नेचर का अपना टेक्स्ट मैसेजिंग है, एकदम साइलेंट, बहुत पावरफुल और जमीन हिला देने वाला। अगली बार जब हाथी देखो ना, तो याद रखना, वो सिर्फ चल नहीं रहे होते, वो सुन भी रहे होते हैं।